नाज़रीन काडाप्टर प्रो से गाड़ी आप देख रहे हैं सुजुकी मेरान है और ये स्टार्ट नहीं हो रही। तो स्टार्टिंग में इसकी ये सामने इग्निशन कॉइल लगी हुई है, इसके अंदर एक मेन करंट आना चाहिए। जब आप चाबी ऑन कर दें स्विच का तो एक वायर वो वाली वायर ही आ जाती है सीधी, और इसमें डिस्ट्रीब्यूटर में पॉइंट नहीं है बल्कि CDI मैग्नेट की जो CDI है वो लगी हुई है। तो और दूसरी वायर यहाँ से निकलती है और वो सीधी चली जाती है आपकी कॉइल की नेगेटिव वायर के ऊपर, और यहाँ से ये जब घूमता है तो उसको पल्स देता है और वो करंट देती है। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, चेक करते हैं कि करंट दे रही है या नहीं। अजीम लगा सला। हाँ जी, बस। तो जी बिल्कुल करंट यहाँ से ये मैग्नेट सिस्टम नहीं दे रहा, और इसको खोलेंगे, देखते हैं क्या चक्कर है इसके अंदर, या फिर इसके अंदर का जो सिस्टम है वो चेंज करेंगे। जी कप मैंने हटा दिया और अब इसको बाहर निकालने के लिए हमने निशान ये लगा लिया है कि ये देखें इसकी सीध बिल्कुल इस पेज के बराबर है, और यहाँ हम निशान लगा लेंगे और जब इसको जोड़ेंगे तो बिल्कुल सेम इसी निशान पे इसको वापस जोड़ देंगे, तो इंशाल्लाह हमारी टाइमिंग बिल्कुल सेट रहेगी। दोस्तों CDI सिस्टम मैग्नेट सिस्टम हम ले आए थे नया, और इसके भी कनेक्शन सेम है कि इसकी दो वायरें, एक अमूमन आप देखें कि जब इस तरह की गिरा जिस वायर पे लगाएं तो ये निशानी होती है पॉजिटिव करंट के लिए। कोई भी इलेक्ट्रिशियन या कहीं भी टेप को देखें किसी और जगह जनरेटर की वायर को अमूमन इस तरह की ये लगी हुई होती है गिरा, तो इसका मतलब होता है कि ये पॉजिटिव है। अब यहाँ पे पॉजिटिव करंट हमारे पास है, और ये वायर यहाँ से पॉजिटिव इसको भी देगी और पॉजिटिव देगी आपकी कॉइल को भी। इसको मैं जोड़ता हूँ इस वायर के साथ, और दूसरी जो वायर है ये यहाँ से सीधी निकली है और कॉइल के नेगेटिव पे चली गई है। तो अब ये पल्स देगा नेगेटिव को, और ये यहाँ से करंट करेगी वोल्ट जनरेट, और वो इंशाल्लाह यहाँ पे आ जाएंगे। तो जी अभी हमने तार को इधर इसके सामने रखा है, तो यहाँ बॉडी से इसको यहाँ पे करंट स्पार्क देना चाहिए। तो ये आप देखें तो बेहतरीन स्पार्क देना स्टार्ट हो गया है, लेकिन ये डिस्ट्रीब्यूटर को भी इधर बॉडी के साथ अर्थ होना चाहिए। तो अभी ये करंट देना शुरू हो गया है। इसको मैं टाइमिंग सीधी करके तो सारा जोड़ता हूँ और फिर चेक करते हैं। फिटिंग जनाब इसकी हो चुकी है, और जब हमने ये फंसाया तो इसको मैंने निशान लगा लिए थे। जो रूटर था, रूटर को जिधर खोला था उधर ही जोड़ा है, और उसके कनेक्शन उसी तरह से कर दिए कि एक वायर जो स्विच वाला करंट आता है वो कॉइल के अंदर भी रेजिस्टेंस की नीचे वाली वायर पे चला जाता है, और रेजिस्टेंस के दूसरी साइड से निकल के कॉइल पे चला जाता है। एक हो गया। दूसरी जो वायर है वो ये वाली है, ये सिर्फ यहाँ से निकलती है और सीधी कॉइल के ऊपर चली जाती है, कॉइल के नेगेटिव के ऊपर। यहाँ से ये पल्स देता है तो उसके ऊपर वो करंट थ्रो करती है डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर। अभी स्टार्ट करेंगे, गाड़ी आसल स्टार्ट हो गई है। रेस देखो बेहतरीन रेस ले लिया और बिल्कुल स्मूथ खड़ी है, कोई झटका नहीं है, कोई किसी किस्म का मसला नहीं है, सिर्फ इसका अच्छा डिस्ट्रीब्यूटर पड़ गया है बेहतरीन किस्म का, उस वजह